सुबह सुबह मम्मा चाय छान रही थी। चाय की खुशबू बाहर तक आ रही थी। वाह! इधर कान्हा ने फ्रिज में से मैगी निकाली और मम्मा को बड़े प्यार से बोला, मम्मा मैगी बना दो ना प्लीज। बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही थी और अपराजिता की बेल ओह भीगी भीगी कितनी सुंदर लग रही थी। सारे प्लांट्स भी पानी के साथ अटकेलियां कर रहे थे मानो। अब बारिश रुक गई, थोड़ी सी धूप निकली है, पर मौसम अभी भी मस्त है। तो मम्मा और मैं आ गए छत पर फोटोज खिंचवाने और कान्हा